Next topic is antioxidants. So what are antioxidants? These are the compound which prevent the food against oxidation by air, atmospheric oxygen, or by some other chemicals. So the food which contains substances like unsaturated oil, ऐसा फूड जिसमें अनसेचुरेटेड ऑयल प्रेजेंट होते हैं, दैट फैट कैन अंडरगो द डेटीरियोरेशन ऑन स्टोरेज बिकॉज ऑफ द एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन टू प्रिवेंट देयर स्पॉयलेज. ऐसे फूड की स्पॉयलेज को बचाने के लिए कुछ केमिकल उनमें डाले जाते हैं विच आर नोन एज एंटी ऑक्सीडेंट्स, क्योंकि जब भी एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन ऐसे फूड को अनसेचुरेटेड ऑयल जो इनमें प्रेजेंट है उसको स्पॉयल करने के लिए एंटर करेगी फूड के अंदर, तो दीज एक्ट एंटी ऑक्सीडेंट दे विल डिस्ट्रॉय दैट ऑक्सीजन, दे विल कंज्यूम दैट ऑक्सीजन. एंड दीज कंपाउंड रिटार्ड द एक्शन ऑफ ऑक्सीजन ऑन द फूड एंड देयर बाय दे हेल्प इन द प्रिजर्वेशन ऑफ द फूड. द एंटी ऑक्सीडेंट्स दे आर जनरली द केमिकल सब्सटांसिस विच प्रिवेंट द ऑक्सीडेशन ऑफ फैट्स और प्रोसेस्ड फूड, पोटैटो चिप्स इन बिस्किट्स, ब्रेकफास्ट सीरियल, क्रैकर्स, इस तरह के सब्सटेंसेस की ऑक्सीडेशन से उनको बचाते हैं, उनकी स्पॉयलेज को बचाते हैं. और ये कौन कौन से एंटीऑक्सीडेंट्स हैं? पहला है BHT. BHT स्टैंड्स फॉर ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सीटोलीन. So this is our first antioxidant. Then we have second antioxidant, that is butylated hydroxy anisole. This is called as BTA, BHA, butylated hydroxy anisole. Then we have propyl gallate, PG. Which is a derivative of your gallic acid, propyl gallate, tertiary butyl hydroquinone, tertiary butyl hydroquinone. ये कुछ chemicals हैं which are used as antioxidants. So we know their structures. This is first one. This is PHT, first one, butylated hydroxytoluene. Then we have another one, BHT, और यहाँ पे आपको ग्रुप लगाना है OH. This is our second one, BHA. Then we have gallic acid. This is our gallic acid. Then we have propyl gallate. Gallic acid का salt बना देंगे. C7H7 group लग जाएगा. This is propyl gallate. The addition of BHA टू बटर इंक्रीजेज इट्स स्टोरेज लाइफ. बटर की स्टोरेज लाइफ को बढ़ाया जा सकता है एडिशन ऑफ BHA करके, फ्रॉम मंथ टू ईयर. जबकि इसकी एब्सेंस में कुछ मंथ तक ये स्टोरेज की जा सकती है, पर अगर BHA उसमें डाल दिया जाए तो इट कैन बी स्टोर्ड फॉर ईयर. समटाइम BHA दे आर एडेड इन कम्बिनेशन विद सिट्रिक और एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन सी के साथ मिला के उनको डाला जाता है. सो दे हैव सिनर्जिक इफेक्ट ऑन द कंपाउंड विटामिन सी, विटामिन ई, जिसको टोकोफिरोल भी कहते हैं विटामिन ई को. दे हैव ऑल्सो बीन यूज एज एंटी ऑक्सीडेंट, सल्फर डाइऑक्साइड एंड सोडियम मेटा बाइसल्फाइड विच आर फूड प्रिजर्वेटिव. दे ऑल्सो यूज इन अलॉन्ग विद एंटी ऑक्सीडेंट्स फॉर वाइन, बियर, शुगर सिरप्स एंड ड्राइड फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स में उनको यूज किया जाता है.
Then we have next topic, that is edible colors. Edible colors, these are the chemical substances which are used for imparting color to the food and to improve the appropriate to improve the appearance and the complement a definite flavor in the compound. So edible colors, these are the synthetic compounds, or sometimes they are used from the natural sources, which are used to give color, to improve its texture, to improve its food quality. So these are the chemical substances which are used to impart color to the food and to improve its appearance, and they complement a definite flavor to the food. The main condition for using a compound as a edible color, it should not produce any harm to the living tissue or the organism. It should not be carcinogenic at all. Generally they are the colored dyes which are used as a food items, but their use should be avoided. So in some cases they have been found to be carcinogenic, but we are also using natural colors for the giving to improve the texture of the food. These colors are number one and the most important edible color. They are extracted are from natural material is carotene और एनाटो है, कैरामल है, क्लोरोफिल है जो ट्रीज का ग्रीन पिगमेंट प्लांट है, सेफ्रन है प्रिपेयर्ड फ्रॉम फ्लावर्स, टर्मेरिक विच इज़ ए ड्राइड रूट ऑफ जिंजर, एंड सम इनऑर्गेनिक सॉल्ट सच एज टाइटेनियम ऑक्साइड, दे आर आल्सो यूज्ड टू इम्पार्ट कलर, टाइटेनियम डाइऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड, दे आर यूज्ड टू इम्पार्ट कलर टू द फूड आइटम्स फॉर प्रोटेक्शन ऑफ द कंज्यूमर इंटरेस्ट्स. The Government of India has passed the Prevention of Food Adulteration Act regarding permissibility of any color to the food. तो गवर्नमेंट ने एक एक्ट भी बना दिया है कितना सब्सटेंस जो है कलरिंग ऑफ फूड में डालना चाहिए, उसकी क्वांटिटी फिक्स होनी चाहिए, कितना प्रिजर्वेटर फूड में डालना चाहिए, उनके पैरामीटर फिक्स्ड हैं, बट स्टिल दे आर लार्जली यूज बाय सम ऑफ द मैन्युफैक्चरर्स विच आर affecting the our life, you can say that. Then we have the last topic of this unit, that is cleansing agent. Cleansing agent which are used to clean the fabrics, to clean our body and to clean our household items. They are called as cleansing agent. Two major types of cleansing agents, they are the soaps and detergents. So we have two major types of cleansing agent, soaps and detergents. First we'll study one by one. We'll first of all take the soaps. Soaps are defined as sodium and potassium salts of fatty acids. Soaps are defined as sodium and potassium salts of higher fatty acids. जो fatty acids इनमें generally होते हैं वो चार हैं, SOLP आप याद रखिएगा, S stands for stearic acid, formula is C17H35COOH, then we have oleic acid, formula is C17H33COOH, then we have linoleic acid, formula is C17H31COOH, then we have palmitic acid, formula is C15H31COOH. So these are the basically four acids which are present in the form of sodium salt, they become soap. Now soaps are of two types. Number one is soft soap. These are the potassium salts
or 5 fatty acids. ये पोटेशियम सॉल्ट्स होते हैं हायर फैटी एसिड्स के, जनरल फार्मूला इज आर सी ओ एन ए आर सी ओ के। दे आर यूज फॉर बाथिंग पर्पजेस, नहाने के लिए इनको यूज किया जाता है, जितने भी नहाने के साबुन है। दे आर ऑल सोडियम सॉल्ट, दे डू नॉट स्पॉइल द स्किन। देन वी हैव हार्ड सोप्स, हार्ड सोप्स दे आर द सोडियम सॉल्ट्स ऑफ हायर फैटी एसिड्स, ज़्यादातर ये सोडियम साल्ट होते हैं हायर फैटी एसिड्स के। और ये जितने भी हार्ड सोप्स हैं दे आर सोडियम साल्ट ऑफ दीज फोर एसिड आर सी ओ एन ए। दे आर यूज फॉर वॉशिंग पर्पजेस, कपड़े धोने के लिए यूज़ किया जाता है, और हार्ड मटेरियल्स जितने भी हैं उनको धोने के लिए इनको इस्तेमाल किया जाता है। अब प्रिपरेशन ऑफ सोप कैसे की जाती है, लेट अस सी। When we treat unsaturated fats or oils, these are the esters of higher fatty glycerol treated with sodium hydroxide concentrated alkali. This solution is also called as lye. They will produce glycerol. Three molecules of RCOMA, sodium salt, right? So if you want to get soft soap, take 3 KOH, you will get glycerol along with that, you get soft soap potassium. So these are the soaps. So they have polar end and non-polar end. Their cleansing action can be performed by the soaps and detergent. For this purpose, the polar part of the soap, it form an association with water, and the non-polar part, it is alkyl group of the soap, it form association with the dirt which is lying on the fabric, and it act as a, you can say, the emulsifying agent, or it will stabilize the emulsion between dirt, oil or fat applied on the fabric as well as with water. It form a stable emulsion. तो उसमें तीन चीज़ें होगी आपके पास, एक तो साबुन हो गया which is acting as a emulsifier, दूसरा dirt हो गया which is acting as a non-polar liquid, और तीसरा पानी हो गया विच इज़ ए पोलर लिक्विड। तो तीनों की एक स्टेबल इमल्सन बन जाती है जब हम कपड़े पे, गंदे कपड़े पे साबुन लगाते हैं, तो एक स्टेबल इमल्सन इन तीनों चीज़ों की बन जाती है। और जब उस कपड़े को दोबारा पानी में धोया जाता है तो धोने से वो क्या होता है, सारी स्टेबल इमल्सन वाश आउट हो जाती है और हमारा फैब्रिक जो है वो बिल्कुल साफ हो जाता है, क्लियर हो जाता है। तो इस तरीके से, पर इनका कुछ ड्रॉबैक भी है कि हार्ड वाटर में जैसे कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस होते हैं, दे कैन प्रेसिपिटेट दी सोप्स। जैसे हार्ड वाटर में साबुन आपने लगा दिया, इसमें मैग्नीशियम आयन थे, मैग्नीशियम आयन कैन कंबाइन विद दिस सोप एंड प्रोड्यूस ए स्टिकी सब्सटेंस व्हिच स्टिक्स टू द फैब्रिक एंड डज नॉट अलाउ इट्स क्लींसिंग। इसी तरह हार्ड वाटर में कैल्शियम आयंस होते हैं, दे कैन ऑल्सो प्रेसिपिटेट द सोप लाइक दिस एंड सोडियम इज रिमूव्ड। सो देयर क्लींसिंग एक्शन इज इफेक्टेड बाय द हार्ड आयंस, सो दे आर नॉट अ गुड क्लींसिंग एजेंट इन द हार्ड वाटर, दे आर बैड क्लींसिंग एजेंट देयर। तो डिसएडवांटेज इनका क्या है, द कैल्शियम एंड मैग्नीशियम साल्ट्स ऑफ फैटी एसिड सो प्रोड्यूस बाय द हार्ड वाटर, दे प्रेसिपिटेट एंड स्टिक्स टू द क्लॉथ in a, as a grease, and the cloth is not cleaned in hard water. Soaps cannot be used in the acidic solution also, since the acid present in the solution precipitate free fatty acid, unko precipitate kar deta hai, which adhere to the fabrics, jo fabric mein chipak jate hai, and hence the process of dyeing, unko dyeing se, cleaning se bachate hai. So this is regarding the soaps.
उसके बाद हम लेंगे नेक्स्ट टॉपिक जो है दैट इज डिटर्जेंट्स। दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज सोपलेस सोप्स। सोप ना होते हुए भी उनमें क्लिनसिंग एक्शन परफॉर्म करने की क्षमता होती है। दीज आर ऑल्सो कॉल्ड एज सिंथेटिक डिटर्जेंट और सिंडेंट्स, सोपलेस सोप्स और जस्ट डिटर्जेंट्स। दे हैव द क्लिनसिंग पावर एज गुड एज और बेटर देन ऑर्डिनरी सोप। उनसे भी बढ़िया इनमें क्लिनसिंग पावर होती है। एंड दे कैन बी यूज इन द हार्ड वाटर, दे कैन बी यूज इन द एसिडिक वाटर। दे आर नॉट इफेक्टेड बाई कैल्शियम एंड मैग्नीशियम आयन प्रेजेंस। ए सिंथेटिक डिटर्जेंट इज यूजली ए सोडियम साल्ट ऑफ लॉन्ग चेन फैटी एसिड्स, हाइड्रोजन अल्काइल, हाइड्रोजन सल्फेट और सोडियम साल्ट ऑफ लॉन्ग चेन बेंजीन सल्फोनिक एसिड। तो ये दो तरह के होते हैं, जैसे इससे हम लें लॉन्ग चेन सल्फोनिक एसिड। डिटर्जेंट्स दे आर जनरली ऑफ टू टाइप्स। देन वी हैव फर्स्ट टाइप ऑफ डिटर्जेंट, दे हैव द लॉन्ग चेन अल्काइल हाइड्रोजन सल्फेट्स C12H25 इज ए डोडिसाइल ग्रुप इन द सल्फोनिक एसिड फॉर्म। नाउ इट हैज प्रोड्यूस सोडियम साल्ट ऑफ डोडीकेन सल्फोनिक एसिड सल्फोनेट। ये आपके पास अल्काइल ग्रुप लगा है डिटर्जेंट में। उसके बाद हमारे पास दूसरा जो क्लास है, दे आर बेंजीन सल्फोनिक एसिड लॉन्ग चेन फैटी अल्काइल ग्रुप भी इनमें लगा हुआ है, C15H31COONA। सो दीज आर द यू कैन से सोडियम पामीटेट, ये सोप है। अगर आपने इसको डिटर्जेंट में चेंज करना है तो आप इसका डिटर्जेंट बना सकते हैं। ये चेन अल्काइल ग्रुप बेंजीनिंग में लगा दीजिए और ये सोडियम साल्ट इसका बना दीजिए। तो ये 15 कार्बन वाला अल्काइल ग्रुप है और उसके बाद सोडियम बेंजीन सल्फोनेट का साल्ट है। डिटर्जेंट्स तीन तरह के होते हैं, एनायनिक डिटर्जेंट जिनका एक्टिव पार्ट जो है एनायन रहता है ज़्यादातर, कैटायनिक डिटर्जेंट जिनका एक्टिव पार्ट जो है वो पॉजिटिव आयन रहता है, और दूसरे हैं न्यूट्रल या इथॉक्सीलेटेड डिटर्जेंट जिनमें इथाइलिन ऑक्साइड डाल के उन डिटर्जेंट को तैयार किया जाता है। तो ये तीन तरह के डिटर्जेंट हैं जो हम नेक्स्ट यूनिट में हम उनको डिटेल में देखेंगे।